So I'm very happy to see a lot of discussions in the group, a lot of advanced, discussions in the group. But at times I feel a little scared also for two things. One, for all those people who are not very advanced, for all those people who are learning very basics. So I mean, these discussions can scare them a little bit. And I thought, oh, so many things are happening. And the second one is that I want you to keep your, whiteboard or your slate. When we used to go in India in school, I have worked on the slates. I don't know how many of you have written things on the slates or not, but I have written them. I've used a lot of slates in my life. And I want you people to keep your slate clean so that I can write on it. Because if you have already written so many things on your slate, then it is going to cause a lot of confusion to me as well as you. So go a little slow, right? We have ample time. And when you Google certain things and when you've heard certain things on the YouTube and then you just give it in the group, I know that you are trying your level best to achieve something, but you can always achieve something with a mentor, with a guru. Because if you think the way I'm thinking, then you people will be able to do much, much better in your life. So last two lectures were dedicated to Surya. This lecture is still dedicated to Surya, and what we are trying to do in this lecture is to understand more about Surya Graha. Why I always, want to give so much emphasis to Surya Maharaj is because he's the one who is the giver of the wealth. He's the giver of the wealth. I must tell you that. I mean, if you think that, he approves the wealth for you, well, he is the one who brings the wealth at your home. So suppose Jupiter says that, Navneet, you will get these many crores in your life. But Jupiter has no access to Navneet. Jupiter is not directly connected to Navneet. The only planet which is directly connected to Navneet is Sun and Moon, because I can see them, I can feel them, and they can feel me. So Jupiter says to Surya, okay, go and give it to the Navneet. So Surya takes from the Jupiter and give it to me. Okay, that is why the Kubera is calculated from the Surya. So if you want to calculate your Kubera, there's an advanced concept. You learned this in Jyotish Bhushan. How do you calculate Kubera and how do you check the quantum of your wealth? I mean, you have 5 crores in your life, 50 crores, or 500 crores, or 5,000 crores in your life. It can be checked from a horoscope. And that is checked in understanding and learning about Kuberas in Jyotish Bhushan. Right. On the same time, a lot of people get wealth for only 2 years in life, 3 years in life, 4 years in life, and then they have very dry, financial situation. Some people get wealth for 10 years and then they don't get it for next 20 years. Some people get wealth for 2 years and they achieve so many things and then they take so many loans that they'll be able to pay off, but then next 5, 7 years are very, very dry. And everything go for a six. The entire financial position, goes for a six. It has happened with many people. I meet so many people and I see these kind of things happening in their life. And that is only because of the Chandra, So for how long wealth will stay with you is not the duty of the Surya. It is the duty of the Chandra. So wealth giver is Surya, and the duration that you'll remain wealthy for 25 years, 30 years, 40 years, you'll remain wealthy whole your life, or you'll have some great cars for 2, 3 years, and then 10 years would be not even affording a normal car. That's what is seen from the Chandra. So that is why it is said all the Raj Yogas, Jupiter giving great results, Shani giving great results, Mercury giving great results, are dependent on the position of Sun and Moon, right? So these are very, very deep and large concepts that you learn in the coming time, but I want you to keep these things in mind. Now, ladies and gentlemen, this is a story, about Swarbhanu.
Swar Bhanu was a Rakshasa. He was an Asura, basically. There's difference between Rakshas and Asurs. Okay. Asura are very, very different from the Rakshasas. Okay. So Asuras are like, singing, music, dance, and, living in their own dirt. You can also be an Asura until you find a guru. Asur, sur means it's like a pig, So, तो वह पिग है जो एक कीचड़ में बैठा हुआ है, और जब आप उसको डिस्टर्ब करते हैं, आप उसको उस कीचड़ में से बाहर निकालने की कोशिश करते हैं, तो क्या होता है, सुअर की मेंटल पीस खराब हो जाती है और आपके कपड़े गंदे हो जाते हैं, दोनों का नुकसान हो जाता है, ठीक है ना। तो वो सुअर बाहर ही नहीं आना चाहता और आप उसको खींच खींच के बाहर ला रहे हैं, उसको भी डिसअपॉइंट कर रहे हैं और आप अपने आप को भी गंदा कर रहे हैं। तो ये असुर होते हैं, उनको भोले बाबा ही निकाल सकते हैं बाहर, क्योंकि उनको तमस से कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये स्वर भानु की एक स्टोरी है जिसमें वो थोड़ा चालाक था, अपने आप को थोड़ा इंटेलिजेंट समझता था, लेकिन वो इंटेलिजेंस जो है उसको विष्णु जी ने ही दी थी, क्योंकि विष्णु जी को पता था कि कलयुग में, सतयुग में, त्रेता में, द्वापर में बड़े सारे असुर, जो मैं आत्माएं भेजूंगा धरती पे, वो असुर की तरह रिएक्ट करेंगी। अब आप अपने बच्चे को पैदा करते हो, आप थोड़ा चाहते हो कि वो बड़ा होकर सिगरेट पिए, शराब पिए, आप तो चाहते हो वो अच्छा बने, लेकिन वो बड़ा होकर सिगरेट शराब पीने लग जाता है। इसी तरह बेचारे विष्णु जी के साथ हुआ, उन्होंने क्रिएट तो हम सबको बहुत अच्छा किया था, लेकिन हम अपने कर्मों और हरकतों की वजह से एक दैव्य गुण को छोड़कर हम असुर गुण की तरफ चल पड़ते हैं कलयुग के अंदर। इसमें विष्णु जी की कोई गलती नहीं, लेकिन उन्होंने स्वर भानु को एक काम पे लगाया। उसने बोला कि जब अमृत दे रहे हो ना, तो पहले तो देवताओं को उन्होंने अकल दी कि आप जाके सभी असुरों को डिच करो, धोखा दो, चीटिंग करो। तो इन्होंने देवताओं ने कुछ अप्सराएं भेज दी और थोड़ी वाइन भेज दी, डीजे वीजे लगा दिया, तो ये सारे वहीं बिजी हो गए, राइट, ड्रिंकिंग, डांसिंग एंड डांसिंग विद द लेडीज। और इतने में जब अमृत निकला तो देवता फटाफट फटाफट पीने लग गए। उसमें से एक स्वर भानु था जिसको थोड़ी सी अकल विष्णु जी ने दे दी कि तू देवता बन के लाइन में लग जा। अब वो लाइन में लग गया, ये सारी लीला ही होती है, ये मत समझिए कि स्वर भानु का अपना दिमाग था। लाइन में लग गया और अमृत का जैसे ही एक घूंट उसने पिया, अभी नीचे तक उतर रहा था, तो सूर्य और चंद्रमा को पता लग गया कि ये जो दोनों है ना, ये इंसान, ये जो है लाइन में खड़ा, ये देवता नहीं है, ये असुर है। तो थोड़ी खलबली मच गई और सूर्य देवता ने नारायण को, विष्णु जी को जाते ही कहा कि चीटिंग हो गई हमारे साथ, धोखा हो गया, एक लाइन में आके लग गया और इसने कर लिया ये काम, आप कुछ करो अब, ये नहीं तो इमॉर्टल हो जाएगा। तो विष्णु जी कहते हैं इमॉर्टल तो हो ही गया, लेकिन इसको मारना जरूरी है। तो चक्र निकाला और चक्र फेंका और उसका गर्दन अलग कर दी, तो जो ऊपर का पार्ट था वो बन गया इमॉर्टल राहु, और नीचे का जो पार्ट था वो बन गया इमॉर्टल केतु। अब एक चीज का आप लोग जिंदगी में हमेशा ध्यान रखना कि राहु और केतु की सबसे बड़ी एनिमिटी, जिसको बोलते हैं दुश्मनी, वो दो ग्रहों के साथ है। आप समझ सकते हो स्टोरी की क्यों इन दो ग्रहों के साथ है, क्योंकि ये दोनों ऐसे थे जिन्होंने स्वर भानु के बारे में विष्णु जी को बताया। तो वो एक नेचुरल, उनके अंदर एक दुश्मनी है, नेचुरल इंस्टिंक्ट है। तो किसके साथ है राहु और केतु की सबसे बड़ी प्रॉब्लम? सूर्य और चंद्रमा के साथ। कि विष्णु जी को पता था ये बात, और विष्णु जी जानते थे कि कलयुग ऐसा आएगा जिसमें अगर किसी की मृत्यु हो जाएगी ना, किसी की डेथ हो जाएगी, तो कोई 13 दिन उसका अफसोस नहीं मना सकेगा, नॉट इवन 13 डेज कोई ग्रीफ में रहेगा। आजकल पता है क्या होता है इंडिया में, और इनफैक्ट आज की डेट में फॉरेन में भी यही होता है, जस्ट गिव मी 1 सेकेंड प्लीज।
राइट, सो द प्रॉब्लम इज, जो प्रॉब्लम है वो सूर्य और चंद्रमा के साथ है, यू नो द मेजर प्रॉब्लम. अब होता क्या है जीवन के अंदर कि विष्णु जी को पता था कि लोग चौथे पे उठाला कर देंगे. चौथे पे उठाला करने का मतलब क्या है? आप लोग, आज किसी की डेथ होती है ना, तो वहां पे संस्कार पे बोल देते हैं कि इतने सारे रिश्तेदार आए हुए हैं, इन सब रिश्तेदारों को 12-13 दिन कौन संभालेगा, कौन जमीन पे सोएगा, कौन दुखी होगा इतना. तो बोलते हैं कि आज डेथ हुई है, कल या परसों फूल चुके जाएंगे और फिर हम चौथे दिन भोग डाल देंगे, खत्म. विष्णु जी को ये पता था, ये सारी बातें. उनको ये भी पता था कि पंडित इतने समझदार नहीं होंगे आज की डेट में, वो लास्ट रिचुअल्स अच्छे नहीं कर पाएंगे, कलयुग इतना गंदा आ जाएगा. तो उन्होंने राहु केतु की ड्यूटी लगाई कि आप किसी ना किसी तरह से इन लोगों को रियलाइज करवाना अपनी लाइफ में कि आपने पिछले जन्म में ये गलतियां की हैं, लोगों के लास्ट रिचुअल प्रॉपर नहीं किए. लोग क्या करते हैं, जब अस्थियां बहाने जाते हैं ना किसी की, तो अस्थियों के साथ राख भी होती है, शरीर शरीर की राख भी होती है. तो ये लोग क्या करते हैं, राख को नदी में, लोकल किसी नहर में बहा देते हैं या समुन्द्र में बहा देते हैं, और केवल अस्थियां गंगा जी की तरफ लेके जाते हैं. उनका इतना एफर्ट नहीं होता कि पूरी राख की बोरी और अस्थियां दोनों चीजों को गंगा जी में बहा दो, या दोनों को कीरतपुर में बहा दो. वो क्या करेंगे, नॉर्मल राख को इधर बहा देंगे, अस्थियां कीरतपुर जाके बहाएंगे. और आप ये सोचिए, जो लोग फॉरेन लैंड्स में रह रहे हैं उनके लिए कितना मुश्किल है. आप जानते हो फॉरेन लैंड्स में जो लोग रह रहे हैं उनके कुंडलियों में, उनके बच्चों की कुंडलियों में 99% पितृदोष आता है. मैं तो हमेशा ये सजेस्ट करूंगा कि जो लोग फॉरेन लैंड्स में रह रहे हैं ना, किसी की डेथ हो जाती है, ठीक है आपने वहां पे संस्कार कर दिया, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि आप बॉडी को इतनी देर नहीं रख सकते. आपने वहां पे संस्कार कर दिया, आप कर दो संस्कार, लेकिन अस्थियों को 1 महीना 2 महीना रखकर एक जगह पर आप उसको बहाने के लिए इंडिया में आओ, अपने रिचुअल्स को पूरा करो. अगर आप सिख हो तो कीरतपुर साहब जाओ, अगर आप हिंदू हो तो आप गंगा जी में जाओ और वहां पे करो. डोंट डू इट कि चलो यू नो वो हो गया तो मैं यहाँ पे किसी नदी में बहा देता हूँ अस्थियों को या कुछ कर देता हूँ, ये पितृदोष है. आपको अपनी संस्कृति नहीं छोड़नी चाहिए, आपको बिल्कुल नहीं छोड़नी चाहिए, अपने श्राद्ध प्रॉपर करने चाहिए, आपको पितरों के श्राद्ध प्रॉपर करने चाहिए. आपको श्राद्धों की इंपॉर्टेंस है, हमारे क्लासिक्स में लिखी हुई है. और जब हम ये सारी चीजें नहीं करते हैं ना, तो हमारी कुंडली में सूर्य और चंद्रमा एफ्लिक्ट हो जाता है पक्का. एफ्लिक्ट कैसे होता है कि आपका जब जन्म होता है ना, और जब आप देखते हो कि सूर्य के साथ राहु है, चंद्रमा के साथ केतु है, या चंद्रमा के साथ राहु, या सूर्य के साथ केतु है, या शनि, शनि कहता है, यू नो मैं शनि की भी बात बताता हूँ इसमें कि शनि क्यों बीच में आके अपना रोल निभाने लग जाते हैं. तो अब पहले आपको गति को समझना होगा, गति क्या होती है. आपने एक वर्ड सुना है कि जब किसी की डेथ हो जाती है तो हम कह रहे हैं हम गति कराने जा रहे हैं, ठीक है. ये वर्ड गति क्यों यूज किया जाता है, गति का मतलब होता है स्पीड. क्या मतलब होता है, स्पीड. और गति जो है ना वो वायु देती है, गति वायु देती. मान लो एक आत्मा है, उसको स्पीड के साथ दूसरे लोक में जाना है, उसका सिर्फ मीडियम, क्योंकि शरीर है नहीं उसके पास, आत्मा एक कॉन्शियसनेस है, तो उसको गति सिर्फ वायु दे सकती है, एयर, और कोई चीज गति नहीं दे सकती, ना जल ना अग्नि, कोई नहीं, सिर्फ वायु. जैसे एक गुब्बारा है, गुब्बारे को फुलाओ और फिर गुब्बारे का वो छोड़ पे ऐसे छोड़ो, तो कितनी वायु की तरफ वजह से गुब्बारा इधर उधर जाता है तेजी से. इट्स दैट एयर विच गिव्स यू गति. एयर कौन है, शनि. शनि एयर है. तो जब आप अपने पितरों के लास्ट रिचुअल प्रॉपर नहीं करते हो, 100% अपने उससे नहीं करते हो, तो क्या होता है, आपके पितरों को
उस लोक तक जाने के लिए जहां पे उनके कर्मों का हिसाब हो सके, जहां पर उनको जाकर उनके कर्मों को दिखाया जा सके और उनको नए जन्म के बारे में बताया जा सके, वो वहां तक पहुंच नहीं पाते। दे नॉट एबल टू रीच बिकॉज ऑफ आपने जो मंत्र करने थे, आपने जो पीपल के पेड़ पे 100 गड़वी जल डालना था एक पर्टिकुलर दिन में, आपने जो 13वां करना था, आपने 17वां करना था, 13th 17th करना था, वो आपने किया नहीं प्रॉपर। आपने जो दान करना था, आपने शैया दान करना था, आपने ब्राह्मण को छाता चप्पल कपड़े खाने पीने का सामान देना था, आपने दिया नहीं, वो पितरों तक पहुंचा नहीं, क्योंकि उसका हक ब्राह्मण है। हमारे क्लासिक्स कहते हैं कि जो ब्राह्मणों को दोगे वो आपकी कॉन्शियस, मरे हुए इंसान की कॉन्शियसनेस तक वो चीज पहुंचेगी। देखो मैं आपके सारे कॉन्सेप्ट क्रिस्टल क्लियर कर रहा हूं, आपके मन में ये नहीं होना चाहिए कि पितृदोष क्यों लगता है जी, क्या होता है, कैसे होता है, उसकी रेप्लीकेशंस क्या है। लोगों को पितृदोष के बारे में पता है, लेकिन लोगों को पितृदोष के बारे में पता ही नहीं कि क्यों लगता है पितृदोष। व्हाई, व्हाट इज द रीजन? ये रीजन है कि जो आपने एक गए हुए इंसान के बारे में सोचा ही नहीं, मतलब उसको लगता है शरीर खत्म, रिश्ता खत्म, थोड़ी देर याद आती है। आपको पता है जब तक बरसी नहीं हो जाती, 1 साल नहीं हो जाता या 11 महीने नहीं हो जाते, तब तक हर महीने जिस तिथि में इंसान की डेथ हुई होती है उस तिथि में दान करना चाहिए। जैसे अभी मेरे पीछे ब्रदर की डेथ हुई, तो त्रयोदशी जो होती ना, 14वीं से पहले द्वादशी त्रयोदशी, ठीक है ना, तो उसमें डेथ हुई थी और वो मेरे ख्याल से कृष्ण पक्ष था, तो हर कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी में पंडित जी को घर पे बुला के दान देता था। और गरुड़ पुराण के अंदर जितने जितने स्टेप्स में दान लिखे हुए हैं, घर पे गरुड़ पुराण लिखवाया और वो सारे स्टेप्स मैंने फॉलो किए कि अब पीपल पे इतनी गड़वियां डालनी है, अब यहाँ पे जाके ये करना है, अब यहाँ पे जाके ये करना है, अब यहाँ पे जाके। और फिर मेरी मम्मी ने भागवत गीता उसके लिए पढ़ी और उसका श्रेय उसको दिया ताकि उसके सारे कर्म कट सकें। 2 बार हमने भागवत गीता पढ़ी उसके लिए और उसका सारा का सारा संकल्प अपने भाई को दिया ताकि उसके अगले पिछले सारे जन्मों के कर्म हम यहाँ बैठ के जो कर सकते हैं कर सकें। तो जब आप ये रिचुअल्स नहीं करते हो ना, तो जिसकी डेथ हुई है उसकी कॉन्शियसनेस को, यानी कि उसकी आत्मा को डिले मिल रहा है, मतलब उसको आगे आगे रास्ता नहीं दिख रहा, उसको जो विष्णु जी के यमराज जी के दूत हैं वो उसको लेके नहीं जा पा रहे, दे नॉट एबल टू टेक। आप अंग्रेज लोग इसको एंजल्स बोल सकते हैं, यू नो एंजल्स आर नॉट हेल्पिंग, ठीक है, तो वो उसको गति नहीं मिल रही। अब जैसे सिख धर्म है, सिख धर्म में आपको अखंड पाठ रखवाना चाहिए, लोग नहीं रखवाते, भोग नहीं डालते, लोग दान पुण्य नहीं करते, उनको भी प्रॉब्लम आती है। सिर्फ रिचुअल्स अलग अलग हैं, हमारे रिचुअल्स अलग हैं, लेकिन रिचुअल्स हर एक धर्म में है, उनको कंप्लीट करना चाहिए। तो जब उनको डिले मिलता है ना, तो वो जो पितर होते हैं ना, उनको एक इंस्ट्रक्शन दी जाती है, उनको इंस्ट्रक्शन ये दी जाती है कि 2 ऐसे दिन हैं पूरे महीने में जिसमें आप चंद्रमा को कांटेक्ट करना, आप चंद्रमा को कांटेक्ट करना और चंद्रमा को कहना कि आपके पास कुछ मेरे रिश्तेदारों से, मेरे बेटे से, मेरी पत्नी से कुछ आया है ताकि मैं आगे बढ़ सकूं, बिकॉज आई एम वेटिंग, मैं वहां तक नहीं पहुंच पाया। तो वो दिन होते हैं अमावस्या और पूर्णिमा। जो पूर्णिमा होती है ना, उस दिन जो पितर है आपके वो चंद्रमा में होते हैं, वो कांटेक्ट कर रहे होते हैं चंद्रमा को कि इज एनीथिंग कमिंग, किसी ब्राह्मण को दान दिया मेरे लिए कि नहीं दिया। और अमावस्या के दिन चंद्रमा शिव जी के पास जाते हैं, ऑन द डे ऑफ अमावस्या चंद्रमा जो है वो सूर्य के पास जाते हैं, क्या लेने के लिए, आपका भाग्य लेने के लिए। ये मैंने पढ़ाया, ये मैंने अभी पिछले एडवांस लेक्चर में मैंने पढ़ाया कि शिव महापुराण में कि आपका भाग्य क्या है, आपका भाग्य भगवती है, माँ है दुर्गा, ठीक है, आपका भाग्य लेके कौन बैठे हैं, शिवा, वहां से लेकर कौन आता है आपके भाग्य को, माँ पार्वती भगवती लेकर आती है। किस दिन लेकर आती है, अमावस्या के दिन लेकर आती है।
ताकि आपको बहुत सारा पैसा मिल सके, हेल्थ मिल सके, ऐश्वर्य मिल सके। और इसका मैं आपको प्रमाण दूं कि क्यों अमावस्या के दिन होता है, क्योंकि दीपावली अमावस्या के दिन होती है, इसीलिए लक्ष्मी पूजन अमावस्या के दिन किया जाता है, क्योंकि माँ भगवती शिव जी के पास आपका धन लेने गई होती है ताकि आपको आके वापस दे सके। ये सारे लॉजिक्स हैं, ये क्लासिक्स में आपको समझने पड़ेंगे। और जिनकी कुंडली में पितर दोष होता है उनकी लाइफ में सबसे बड़ी थीम क्या होती है? डिले। जीवन के अंदर हर चीज में डिले। अगर पितरों का डिले हो रहा है, अगर वो डिले कर रहे हैं, तो वो भी रिक्वेस्ट करते हैं कि एटलीस्ट इसको रियलाइजेशन करवाओ कि इसकी लाइफ में भी डिले हो। और जब डिले होगा तो वो पंडितों के पास जाएगा, मेरे जैसे किसी एस्ट्रोलॉजर के पास आएगा कि पंडित जी हमारे जीवन में सारा डिले है, आज एक पासपोर्ट बनाने को भेजा है ना, वो पासपोर्ट मेरे साथ वाले का 10 दिन में आ गया, मेरे 100 दिन हो गए, मेरा पासपोर्ट ही नहीं आया। अननेसेसरी डिले है, कोई प्रॉब्लम नहीं, मेरा वीजा लगे को 6 महीने हो गए, मेरे बच्चों की स्टडी, मेरी कोई बिजनेस करता हूं उसमें पेमेंट, बैठे बैठे घर में 1 मिनट में लड़ाई हो जाती है बिना बात पे, पत्नी बड़ी खुश, पति बड़ा खुश, बैठे कोई रीजन ही नहीं है लड़ाई का, और इतनी मेजर झगड़ा हो जाता है कि हाथापाई हो जाती है और 10 10 दिन तक डिप्रेशन में रहते हैं और एक दूसरे का देखने का दिल नहीं करता। ये सारे के सारे रिजल्ट्स पितर दोष के हैं। मतलब जिसकी कुंडली में पितर दोष होगा, जैसे ही मेरे पास क्वेश्चंस की लिस्ट आती है ना कि गुरु जी हमें ये प्रॉब्लम्स हैं, तो मैं नमन को या किसी को जाते ही बता देता हूँ कि भैया इसकी कुंडली में पितर दोष होगा, सूर्य खराब होगा, चंद्रमा खराब होगा, संक्रांति दोष होगा, अमावस्या दोष होगा, या आत्मा कारक यहाँ बैठा होगा, बिना कुंडली बनाए। और जब आप कुंडली बनाते हो तो कहते हैं पापा आपको इतना कैसे पता है? कैसे पता है? इसकी प्रॉब्लम से पता है। जैसे जब आप एक डॉक्टर के पास जाते हो, वो कह रहे हैं मुझे बुखार है, लेकिन वो कह रहा है कि बुखार के साथ आपका या तो गला दर्द होना चाहिए, या पेट दर्द होना चाहिए, या कोई चोट लगी होनी चाहिए, या कोई इन्फेक्शन हुई हो जानी, तभी बुखार होता है, अदरवाइज बुखार नहीं होता। बुखार होने का रीजन इज सम सॉर्ट ऑफ इन्फेक्शन इन समवेयर इन योर बॉडी। इसी प्रकार जब आपकी लाइफ में बहुत डिले हो रहा है, आप मेहनत करते जा रहे हैं, आपके पास नॉलेज है, आपके पास टैलेंट है, या तो आपकी लग्न कुंडली में पितर दोष होगा या नवमांश में पितर दोष होगा, आपको पिछले जन्मों से पितर दोष आ रहा है आपकी लाइफ के अंदर, आपके बच्चों की स्टडीज खराब हो रही हैं, आप कुछ करना चाहते हो, देर इज अ डिले, देर इज अ डिले, डिले डिले डिले, घर से निकलते हो ट्रेन डिले, ऑफिस में प्रमोशन डिले, बच्चा होना है उसका डिले, पैसा मिलना है जीवन में डिले। ये तब होता है जब आपकी कुंडली में सूर्य के साथ चंद्रमा या केतु बैठे हों, चंद्रमा के साथ केतु या राहु, सॉरी मैं गलत बोल गया, सूर्य के साथ आपके जीवन में या राहु बैठा हो या केतु बैठा हो, या फिर चंद्रमा के साथ राहु बैठा हो या केतु बैठा हो, या शनि के साथ राहु बैठा हो या केतु बैठा हो, ये तीन कॉम्बिनेशन है। अगर आपकी कुंडली में कंजंक्ट है, कौन? सूर्य के साथ चंद्रमा, सूर्य के साथ राहु या केतु, चंद्रमा के साथ राहु या केतु, शनि के साथ राहु या केतु। अब शनि महाराज बीच में कहां से आ गए? जैसे ही महादेव ने कहा ना कि डिले होगा, हर चीजें डिले होंगी, ऊपर पितर भी डिले हैं और नीचे आपका काम भी डिले है, तो डिले का नाम सुनते ही शनिदेव एक्साइटेड हो जाते हैं, क्योंकि उनका काम ही है आपकी लाइफ में डिले पैदा करना। ही इज गोइंग टू डिले एवरीथिंग फॉर यू। और जैसे ही वो पता लगा तो उन्होंने रिक्वेस्ट की राहु केतु को कि जब आप मेरे साथ बैठोगे ना, हम भी मिलके डिले करेंगे और हम एक श्रापित योग बनाएंगे, क्योंकि राहु केतु शनि के चेले हैं, वो असिस्टेंट है शनि के। क्यों? क्योंकि राहु ने अनफुलफिल्ड डिजायर्स के बारे में बताना है और केतु ने फुलफिल्ड डिजायर्स के बारे में शनि को, कि ये बंदा है नवनीत चितकारा, इसने ये अपनी जिंदगी में अचीव कर लिया हुआ है, अब ये और नहीं चाहता है, इसमें इसके कर्मों के रिजल्ट इसको दे देना। और राहु ने शनि को बताना है कि नवनीत चितकारा ना जिंदगी में ये चाहता है, और इसको तभी देना अगर इसके कर्म अच्छे हैं, अगर कर्म अच्छे नहीं है तो उसको लटका दो, उल्टा मैं उसको धोखा दूंगा, चीटिंग दूंगा, थोड़ा सा उसको प्रवोक करूंगा, वो पागलों की तरह प्रवोक हो जाएगा, बाद में गिराएंगे उसको। ये राहु की स्ट्रेटेजी होती है, और केतु की स्ट्रेटेजी होती है इसको अकेला कर देंगे, इसको ऐसा लगेगा कि पूरी दुनिया इसके अगेंस्ट है, कुछ भी नहीं हो रहा।
तो ये केतु की स्ट्रेटेजी रहती है लाइफ के अंदर। और इसको ये सारी इनपुट्स लेता कौन है? शनि। और आप तक पहुंचाता कैसे है? सूर्य के थ्रू, चंद्रमा के थ्रू। और वो कह रहे हैं कि हम चंद्रमा को ही इफ्लिक्ट कर देते हैं, हम चंद्रमा को राहु के साथ कुंडली में क्लोज कंजंक्शन 13 डिग्री के बीच में, मैं क्लोज पितृदोष मानता हूं, लिख लो टेक्निकल टर्म है 13 डिग्री, 13 डिग्रीज को मैं एक क्लोज पितृदोष मानता हूं। अगर आपकी कुंडली में चंद्रमा के साथ 13 डिग्री के अंदर राहु बैठा है या केतु बैठा है या वर्चुअल कंजंक्शन है, मतलब 29 डिग्री पे चंद्रमा था और अगली राशि में 4 डिग्री पे राहु है, तो भी एक कंजंक्शन बन गई ना, बीच में एक बाउंड्री हटा दो तो भी एक कंजंक्शन है। मान लो मेष राशि में चंद्रमा बैठा और वृषभ राशि में राहु बैठा है और उनका आपस का डिफरेंस 4-5 डिग्री का है, तो भी एक ये पितृदोष है जो आपको दिखता नहीं है लेकिन है। आप तो सर ने तो बोला था कि एक ही घर में होने चाहिए, लेकिन बेसिकली ये डिग्री का खेल है। 13-14 डिग्री में एक स्ट्रॉन्ग पितृदोष है, 15 से 20 डिग्री में एवरेज पितृदोष है, और 20 से 30 डिग्री के बीच में अगर ये बैठे हैं तो आंशिक पितृदोष है, इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है लेकिन है। अब इसका स्ट्रॉन्ग का मतलब क्या होता है और वीक का मतलब क्या होता है, आंशिक का मतलब क्या होता है? मतलब अगर 10 रिचुअल्स करने थे तो आपने 2 नहीं किए तो आंशिक है, कि थोड़ा सा और करेंगे ना तो इसका सिस्टम बन जाएगा, आपकी लाइफ से भी डिले खत्म हो जाएगा। 10 चीजें करनी थी, आपने 5 की, 5 नहीं की, वो फिर आता है 15 से 20 डिग्री, लेकिन 10 चीजें करनी थी, आपने 2 की, 8 नहीं की, तो वो स्ट्रॉन्ग पितृदोष आता है। आपको पता है कि शादी से ज्यादा इंपॉर्टेंट किसी के मृत्यु के बाद के रिचुअल्स होते हैं, क्योंकि आपकी आने वाली पुश्तें उसके लिए भुगतती हैं, इंक्लूडिंग यू। अब कई लोग लापता हो जाते हैं, उनकी डेथ हो जाती है, मिलते ही नहीं वो लोग। चंद्रमा का एफ्लिक्शन होना अच्छी बात नहीं, शनि का एफ्लिक्शन होना अच्छी बात नहीं है। डिले जो है वो आपके जीवन की थीम बन जाएगी। अब मैं आपको एक और टेक्निक सिखाता हूं जिसमें आपको बताता हूं कि जब पितृदोष होगा तो वो किस एरिया के अंदर आपको दुखी करेगा, किस एरिया में डिले देगा, और आपके घर में किसके ऊपर सबसे ज्यादा इंपैक्ट आएगा उसका। ये भी बड़ा लॉजिकल क्वेश्चन है, सिर्फ ये बोल देना कि पितृदोष है, पितृदोष है, लेकिन वो कहां पे हिट करेगा आपको लाइफ के अंदर और किसके ऊपर इफेक्ट आएगा, ये समझना बहुत जरूरी है। तो उसके लिए मैं व्हाइट बोर्ड शेयर करता हूं और आपके लिए स्क्रीन यहां पे बनाता हूं। सो लेडीज एंड जेंटलमैन, आई विल जस्ट मेक अ हॉरोस्कोप यहां पे। ये कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं जो आपके आपको अपने माइंड में रखने होंगे फॉर लॉन्ग लॉन्ग टाइम। सो ये हाउस बेस्ड कॉन्सेप्ट है, ये राशि बेस्ड कॉन्सेप्ट नहीं है, हमने घर देखना है इसमें। विल हैव टू सी विच हाउस। ये मान लो प्रथम भाव है, ये द्वितीय, ये तृतीय, चतुर्थ, पंचम, षष्ठ, सप्तम, अष्टम भाव, नवम भाव, दशम भाव, एकादश भाव एंड द्वादश भाव, ठीक है, 11वां और 12वां इस द्वादश। अगर यहां से शुरू करते हैं, 1, 2, 3, 4, 5 और 6, मींस अगर आपका पितृदोष 4 से लेके 9 घर तक बनता है, मतलब यहां पर चंद्र के साथ केतु आ गया या यहां पर सूर्य के साथ राहु आ गया, आई एम नॉट सेइंग कि दोनों एक साथ होंगे, आई एम जस्ट गिविंग यू एन एग्जाम्पल, या शनि के साथ राहु आ गया या शनि के साथ केतु आ गया, राइट, या चंद्रमा के साथ राहु आ गया, ये सारा पितृदोष कोई भी कॉम्बिनेशन में, कौन कौन से कॉम्बिनेशन होते हैं? सन राहु,
सन केतु, मून राहु, मून केतु, सैटन राहु, सैटन केतु। ये सैटन राहु सैटन केतु वाले को तो हम श्रापित दोष भी बोलते हैं, अलोंग विद पितृ दोषा इसको हम श्रापित भी बोलते हैं, इसमें श्राप भी होता है साथ में, पितरों ने श्राप भी दे दिया होता है साथ में। शनि केतु का योग होता है ना, तो आपका मन अध्यात्म की तरफ चल पड़ता है, आप सब कुछ छोड़ छाड़ के, इसको मैं कभी कभी ऋषि योग भी बोलता हूँ, आप दान दया धर्म की तरफ चल पड़ते हैं और आप ज्योतिष सीखने लग जाते हैं। शनि केतु इंसान को दुनियादारी छोड़ के ऋषि बना देता है, मुनि बना देता है। तो इन भावों के अंदर, अब इन भावों के अंदर से पहले मैं आपको एक और कॉन्सेप्ट क्लियर करना चाहूंगा। अगर आपके कुंडली में केतु महाराज पितर दोष बना रहे हैं, मतलब केतु सन मून या शनि के साथ जुड़े हुए हैं केतु, तो ये होता है नॉन इंटेंशनल पितर दोष। नॉन इंटेंशनल पितर दोष मतलब आपको मालूम ही नहीं था रिचुअल्स के बारे में, आपसे गलती हो गई, आप करना नहीं चाहते थे, आपने 13 दिन तक सब कुछ किया, उसके बाद 4-5 रिचुअल्स के बारे में ज्ञान ही नहीं था, ना आपके दादा परदादा ने बताया, ना कोई बड़ा था घर पे बताने वाला, ना पंडित ऐसा था जो ज्ञानी था जिसने आपको बताया। सो व्हेनेवर आपकी कुंडली में केतु पितर दोष बनाता है, वो आपके नॉन इंटेंशनल कर्म है पिछले जन्म के, मतलब आपकी इंटेंशन बैड नहीं थी लेकिन आपको अकल ही नहीं थी। कभी कभी इंटेंशन बैड नहीं होती है लेकिन इंसान मूर्ख होता है, उसका भी हिसाब होता है, आप अपने आप को भोला नहीं शो कर सकती, भोले भाव में हो गया, वो भोला भाव आपके कर्मों की मूर्खता मानी जाती है। यू आर फुलिश, यू डिड नॉट मेक एनी एफर्ट, आपने एफर्ट ही नहीं किया उस चीज को समझने के लिए। सो अगर आप बोलते हो ना भगवान जी मेरे से भूले में गलती हो गई या मैं बहुत सीधा था, तो भगवान कृष्ण इस इंसान को कहते हैं ना आप सीधे थे, आप मूर्ख थे। और भगवान कृष्ण ने ये वर्ड मूर्ख बहुत बार भागवत गीता में यूज भी किया और महाभारत में भी यूज किया कि आप मूर्ख हैं। इसलिए आपको, आप जब आप किसी को दान दया धर्म भी करते हो ना, किसी को दान भी करते हो, तो मूर्खता के साथ दान नहीं करना चाहिए, अपनी सूझबूझ के साथ किसी को दान देना चाहिए। तो केतु के साथ जितने भी योग हैं वो नॉन इंटेंशनल पितर दोष है, लेकिन जो राहु के साथ चंद्रमा या सूर्य आता है या शनि आता है, ये सारे इंटेंशनल पितर दोष हैं। आपको पता था कि ये रिचुअल होना है, आपने इग्नोर किया, तो फिर क्या, कौन सा ज्यादा सिवियर हुआ, राहु वाला के केतु वाला? ऑब्वियसली राहु वाला, मतलब राहु वाला पितर दोष केतु वाले पितर दोष से ज्यादा सिवियर होगा, क्योंकि वो पितर आपको भी प्यार करते थे, वो पितर ऊपर जाके कहेंगे बेचारे को पता ही नहीं लगा, मेरे बेटे को पता ही नहीं लगा, चलो कोई नहीं भगवान जी आप इसको अकल दो, किसी के साथ मिलो मिला दो ताकि ये मेरा कर सके। और अगर वो राहु के साथ है तो वो बोलेंगे यार मेरे बेटे को पता था फिर भी उसने नहीं किया, वो बैठा वहां पे एसी में बैठा है पैसे कमा रहा है, मेरी काल क्या हालत हो रही है, मैं इधर भटक रहा हूं उधर भटक रहा हूं, मेरे को गति नहीं मिल रही। इसके बेटे का जब जन्म होगा ना आगे, तो मैं नहीं जन्म ले पा रहा क्योंकि मेरी गति नहीं हुई है, उसकी कुंडली में सूर्य चंद्रमा को रिक्वेस्ट करता है वो पितर जाके कि इसको रियलाइज करवाओ, और फिर डिले होने शुरू होते हैं, बच्चा जन्म लेते ही सारा अपसाइड डाउन, लाइफ जीरो, पैसे की किल्लत, जहां पर 10,000 रुपया आप डिनर पे खर्च देते थे वहां पे 5,000 रुपया इकट्ठा करने में आपको एफर्ट लगना शुरू हो जाता लाइफ। ये सारी चीजें सूर्य केतु देता है, सूर्य चंद्रमा देता है, तो वो उनकी कुंडली में आने लग जाते हैं। अब ये देखा जाता है कि जब ये पितर दोष हुआ उसमें लेडी इन्वॉल्व थी कि जेंट्स इन्वॉल्व थे या दोनों? ध्यान से सुनना मेरी बात, वॉज द मेन कल्प्रिट अ फीमेल और अ मेल और बोथ?
अब मेल और फीमेल में दो कैटेगरीज बटी हैं, माता पिता। कोई चीज माता ने करनी होती, कोई चीज पिता ने करनी होती, किसने नहीं की या दोनों ने नहीं की। तो अगर पितृदोष चौथे घर से लेके नौवें घर तक अगर पितृदोष बनता है तो ये माता का कसूर होता है। और माता की फैमिली जो होती है, आपकी मेटर्नल फैमिली जो होती है, वो सफर करेगी। आपके सारे मामे सफर करेंगे, आपकी सारी मासियां सफर करेंगी और आपकी मम्मी सफर करेगी। उस पितृदोष का आपकी कुंडली से सबसे ज्यादा इफेक्ट आपकी मदर पे आएगा या मदर की रिश्तेदारी पे आएगा। अगर पितृदोष चौथे घर में बन रहा है, पांचवें, छठे, सातवें, आठवें और नौवें, 4 to 9 houses में योर मदर इज गोइंग टू बी इफेक्टेड। और दशम से लेके तीसरे भाव तक अगर पितृदोष बन रहा है तो आपके पिता की पूरी फेटरनल फैमिली सफर करेगी। फादर विल सफर अलोंग विद यू। आपकी सफरिंग का सबसे ज्यादा इफेक्ट आप पे और आपके पिता पे आएगा, मींस फाइनेंशियल क्राइसिस। क्योंकि दशम भाव से लेके तीसरे भाव तक सारा पैसा है। देखो ना, दशम भाव वर्क हो गया, ग्यारहवां भाव गेन्स हो गया, 12वां भाव इन्वेस्टमेंट हो गई, आपकी इंटेलिजेंस होगी, सेकंड हाउस आपका बैंक अकाउंट हो गया, थर्ड हाउस आपके स्टार्टअप्स हो गए, शुरुआत हो गई, कुछ नहीं होने वाला। और अगर चौथे भाव से नौवें भाव तक आता है तो क्या डिले होगा? आपके घर की सुख शांति, बच्चे, फिफ्थ हाउस, सिक्स्थ हाउस, आप पे कर्जे चढ़ने लग जाएंगे, सेवन्थ हाउस, मैरिज डिले हो जाएगी, पार्टनरशिप्स, एसोसिएशंस, इन लॉज के साथ रिश्ते खराब हो जाएंगे, आपको गुरु नहीं मिलेंगे, मेंटोर नहीं मिलेंगे। आप समझ रहे हो, अब आपको घरों का भी पता लग गया और आपको ये भी पता लग गया कि उसका इफेक्ट आपके थ्रू माता पे आना है कि पिता पे आना है, मेटरनल फैमिली पे आना है कि फटरनल फैमिली पे आना है। जैसे लोग कहते थे ना, ये बच्चे का जन्म हुआ है ये ना अपने मामों पे भारी है, अपने मामे पे भारी है, लोग बोल देते हैं। सो फोर्थ हाउस से जो थर्ड हाउस होता है वो कौन सा होता है? छठा भाव होता है। चौथे घर से तीसरा भाव छठा भाव हुआ ना, तो आपकी मदर के सिबलिंग्स कहां पे बैठे हैं? छठे भाव में, मामे छठे भाव में बैठे हैं। आप समझ रहे हो, पितृ दोष होगा तो मामों पे भारी हो जाएगा। और अगर कोई बड़े बहन भाई हैं तो वो फोर्थ से इलेवेंथ होता है, यानी कि सेकंड हाउस, रिश्तेदारी, कुटुंब, बड़े बहन भाई। तो आपको ये देखना है कि अगर छोटे मामे हैं कि बड़े मामे हैं। अगर मामे छोटे हैं तो माता वाला पितृदोष व्यक्त करेगा, अगर मामे बड़े हैं तो पिता वाला पितृदोष व्यक्त करेगा उसको। क्योंकि बड़ा भाई 11वें भाव से देखा जाता है, छोटा भाई बहन 3रे भाव से देखे जाते हैं, जहां पर आपकी मम्मी बैठी है। मम्मी कहाँ बैठी है? फोर्थ हाउस में। एम आई बींग लॉजिकल विद यू पीपल? समझ रहे हो कुंडली को कैसे देखा जाता है, कैसे समझा जाता है कुंडली को, कि कैसे प्रॉब्लम्स आएंगी लाइफ में, किस तरह की पितृदोष। और मान लो अगर सूर्य लग्न में था और चंद्रमा सप्तम भाव में था और राहु केतु आ गया साथ में, तो यानी कि दोष किसको लगा है? मम्मी को भी, पापा को भी। फीमेल्स भी इन्वॉल्व थी और मेल्स भी इन्वॉल्व थे उसमें। अब कई लोगों की प्लेन क्रैश में डेथ हो जाती है, कई लोग समुंदर में डूब के मर जाते हैं, उनकी बॉडी ही नहीं मिलती। ऐसे के लिए भी प्रेयर्स हैं, रिचुअल्स हैं, जो कर्म कांडी पंडित आपको बताते हैं कि आप ये करो ये करो। वो छोटा सा पुतला बनवाएंगे, उसका संस्कार करवाएंगे, उसको आह्वान करेंगे उस आत्मा का, फिर वो सारी चीजें करेंगे तो वो चीजें खत्म हो जाएंगी। लेकिन करना पड़ता है, विश्वास रख के आपको करना पड़ता है। नहीं करोगे तो आपको पितृदोष का सामना करना पड़ेगा। आपको इस लेक्चर के अंदर ये समझ में आया कि पितृदोष क्या होता है? क्लैरिटी है आपको एकदम से। जैसे कई कईयों की पंचक में डेथ हो जाती है, लोग बोलते पंचक लगी हुई है। पंचक क्या होता है? जब चंद्रमा धनिष्ठा नक्षत्र से लेकर रेवती नक्षत्र के बीच में
अगर चंद्रमा हो जब किसी की डेथ हुई, तो तनिष्ठा के बाद कौन सा अगला आएगा? शतभिषा। शतभिषा के बाद कौन सा आएगा? पूर्व भाद्रपदा, उत्तर भाद्रपदा और रेवती। ये पांच लास्ट के नक्षत्र हैं जो पंचक नक्षत्र कहलाते हैं। लोग धनिष्ठा की दो पदाएं मानता हूं, मैं चारों पदाएं मानता हूं। धनिष्ठा नक्षत्र, पूर्व अपना शतभिषा, पूर्व भाद्रपदा, उत्तर भाद्रपदा और रेवती, ये पांच नक्षत्र पंचक नक्षत्र हैं। और शिव महापुराण पे 2 घंटे का लेक्चर दिया मैंने उस पे कि उनकी क्या सफरिंग्स हैं। पांच मृत्यु हो जाती है उसके बाद पूरे रिश्तेदारी में, अगर पंचक नक्षत्र में किसी की डेथ हुई हो और उसके प्रॉपर पंचक से रिलेटेड रिचुअल्स ना किए गए हैं। इसका पूरा चैप्टर है शिव महापुराण में, जिसको मैंने 2 घंटे के लेक्चर में SNP में अपने बच्चों को छोटी छोटी जानकारी दी उसमें। अभी वो डाइवर्ट हो जाएगा, लेकिन मैं क्रियाक्रम और कांड की बात कर रहा हूं। तो वो समझना उस चीज को कि किस तिथि में डेथ हुई, किस नक्षत्र में डेथ हुई, एकादशी में डेथ हुई तो उसके अलग रिचुअल्स हैं, द्वादशी में डेथ हुई तो उसके अलग हैं, त्रयोदशी में, चतुर्दशी में डेथ हुई उसके अलग रिचुअल्स होते हैं। वो आपको अच्छे कर्मकांडी पंडित बता सकते हैं। पंचक नक्षत्र में हुई, ग्रहण में डेथ हो गई, तो यू हैव टू लुक इन टू ऑल दीज थिंग्स। और जो लोग नहीं मानते ना, बोलो हम तो मानते नहीं है, तो उनकी लाइफ में ऐसी ऐसी सफरिंग्स हैं जो आप सोच भी नहीं सकते। बोलो अंग्रेज नहीं मानते हैं जी, हम तो वेस्टर्न पार्ट ऑफ द वर्ल्ड में रहते हैं, हम तो मानते नहीं इस चीज को। अंग्रेजों के पास है क्या? दे लिव इन कंक्रीट जंगल्स नोन एज डाउन टाउन। डाउन टाउन इज ए कंक्रीट जंगल। और ना उनके पास परिवार होता है, वो 10 साल के होते हैं तो माँ बाप उनको अलग कर देते हैं, अलग 12 साल के, 15 साल के, मतलब शादी हो गई तो रहना ही नहीं हमारे साथ, उनको अलग कर दिया जाता है। एंड दे हैव मल्टीपल रिलेशनशिप्स, दे आर नॉट रिस्पेक्टिंग चिल्ड्रन, चिल्ड्रन नॉट रिस्पेक्टिंग देम। एक फादर अपने बच्चे को बोल देता है कुछ, थोड़ा सा डांट देता है तो बच्चा 911 पे कॉल करके पुलिस बुला लेता है कि हमारे पापा ने हमें डांटा है, इसको अंदर कर दो। माई लाइफ माई वे। ये अंग्रेज आप बोलते बड़ी खुशहाली है वहां पे, सिर्फ पैसा और इंफ्रास्ट्रक्चर के अलावा वहां पे कोई और वेल्थ नहीं है, कोई भी और वेल्थ नहीं है जिसमें आप अपने को किसी को डांट सको, कुछ किसी कुछ कह सको, इमोशंस, कोई बीमार हो तो आपको कोई खिचड़ी बना के दही के साथ खिला दे, ये मिलेगा अमेरिका के अंदर? नहीं मिलता है। तो किस बात की वेल्थ की बात आप करते हो? वी आर नॉन वेजिटेरियंस, वी स्टिल हैव, वी आर मोस्ट पावरफुल पीपल, येट वेरी वेरी सैड। यू हैव नथिंग टेक्निकली, आपके पास कुछ भी नहीं। आपके पास मंदिर जाने के लिए 1 घंटे की ड्राइव है, आपके पास गौशाला नहीं है, आप एक नॉन परमानेंट वेल्थ की बात कर रहे हैं। आप कब कब बैंकक्रप्ट हो जाएंगे, आपके पास 4 पैसे नहीं रहेंगे, आपको नहीं मालूम। लोग कहते हैं आपको अपना घर नहीं बनाना चाहिए, फूल्स मेक देयर होम, फूल्स मेक देयर गोल्ड। आपको सोना नहीं बनाना चाहिए, घर नहीं बनाना चाहिए, पागल, गलत इन्वेस्टमेंट है। एक दिन ऐसा आएगा जब लोग रेंटल हाउसेस को अफोर्ड नहीं कर पाएंगे, लेकिन जब आपका अपना घर होगा तो उसमें रेंट का कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। अगर आपका पुश्तैनी घर होगा तो उसमें रेंट की प्रॉब्लम नहीं है। इसलिए लोग कहते हैं अपने घर पे इन्वेस्ट करो, क्योंकि वन डे दोज पीपल हु एनकरेज रेंट, दे विल नॉट बी एबल टू अफोर्ड रेंट। इसलिए अपना घर होना जरूरी है। वन डे इंश्योरेंस कंपनी विल नॉट अप्रूव योर टूथ एक्सट्रैक्शन बिकॉज ऑफ XYZ रीजंस, फॉर दैट यू नीड गोल्ड। आपके पास गोल्ड होना जरूरी है कि आप एक ऐसी इमरजेंसी में जब आपकी कोई मदद ना करे तो अंग्रेजों की तरह एक छल्ला यार डाल दिए, चेन डाल ली और बोले कि यू नो एवरीथिंग इज इंश्योर्ड एंड आई लिव फ्रॉम यू नो मंडे टू फ्राइडे एंड सैटरडे संडे आई हैव माई लाइफ यू नो एंड देन आई वर्क बैक अगेन। दिस इज नॉट लाइफ, दिस इज बींग एन एनिमल। देर नथिंग। यू टेल देम दे हैव रिचनेस, रिचनेस होती है
जब आपको प्यार से बिठा के कोई खिलाता है, आपके इमोशंस को कोई सुन सुन सकता है, आपसे बात कर सकता है, आपके कान में गुरबाणी पड़ती है, आपके कान में भजन पड़ते हैं, आपके बच्चे सुबह उठ के आपके पाँव को स्पर्श करते हैं, इस चीज को हम वेल्थ बोलते हैं। सिर्फ जेब में डॉलर्स को और एक अच्छे मेंशन को वेल्थ बोला जाता है, ये एक गलत डेफिनेशन है, ये छोटी सोच है। ऐसे लोगों के कमेंट्स को मैं लिखता हूँ गेट वेल सून, जो कहते हैं कि नॉन वेजिटेरियन इंसान तो बड़ा फ्लरिश बैठा है। अगर वो बहुत फ्लरिश बैठा होता ना, तो आप स्टीव जॉब्स की लास्ट चिट्ठी पढ़ो, हॉस्पिटल टेबल पे पूरे यूट्यूब पे इंटरनेट पे अवेलेबल है, द लास्ट डेज ऑफ स्टीव जॉब्स ने कहा कि मैंने क्या किया इतनी वेल्थ कमा के, कुछ भी नहीं किया, काश मैंने अपनी जिंदगी जी होती। आप उठो अभी, अगले हफ्ते में 2 दिन की बिंदास छुट्टी लो और ज्योतिर्लिंग करके आओ, फॉरगेट अबाउट एवरीथिंग, गो टू वृंदावन। आपको अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगी दोबारा, लाइफ शॉर्ट है, आपको नहीं पता कब खत्म हो जाएगी, उसको जीना, सबकी परवाह किए बिना उसको जीना शुरू करो। गो टू अ टेम्पल, स्टे देयर फॉर 1 वीक, गो टू ज्योतिर्लिंगस। मेरी फैमिली मेरे से पूछती है कि यार नीत, आप हर महीने वृंदावन चल पड़ते हो, हर महीने आप नीम करोली चढ़ पड़ते हो, 1500 किलोमीटर ड्राइव करके जाते हो, आप थक जाते हो। मैंने कहा यही चीज मुझे अच्छा पढ़ाने के लिए जिंदा रखती है कि मैं बच्चों को वो नॉलेज दे पा रहा हूँ जो रियल नॉलेज है। ये रियल नॉलेज किताबों से नहीं आई है, ये मेरे ट्रिप से आई है, जो मैं वृंदावन जा रहा हूँ, जो मैं नीम करोली जा रहा हूँ, जो मैं कैंची धाम जा रहा हूँ, जो मैं महाकाल जा रहा हूँ या तिरुपति जा रहा हूं, वहां जाने की वजह से मैं आपको पढ़ा पा रहा हूं। और ये समझने के लिए मेरी फैमिली को 2 साल लगे। और उसने समझ गया कि इसको सारी नॉलेज यहीं से आ रही है, और मुझे उसको बेस्ट तरीके से एंजॉय करते हुए जाना था। सो मैं अपने गाड़ियों के फ्लैगशिप मॉडल्स उठा के आई जस्ट गो, आई ड्राइव अ फ्लैगशिप BMW एंड आई ड्राइव अ फ्लैगशिप ऑडी एंड आई गो एंड आई जस्ट गो सिट देयर, बिकॉज मुझे पता है कि मेरा जीवन सिर्फ इतना ही है कि यहां से वहां जाके 10 चीजें डायरी में लिख के लानी है, कि ये मैंने अपने बच्चों के साथ करनी है, डायरी बंद करनी है, 2 घंटे वहां पाठ करने हैं, और 1500 किलोमीटर की ड्राइव वर्थ इट लगती है मुझे। सिंपल। अगर आप इस तरह के जीवन जी सकते हो, आप इस तरह की जिंदगी जी सकते हो, आप लोगों की सबकी जिंदगी बदलने वाली है। और श्राद्ध नवरात्रों से पहले आते हैं, और लास्ट श्राद्ध जो होता है ना, आखिरी श्राद्ध होता है, उसको बोलते हैं सर्व पितृ श्राद्ध। मतलब आपको अपने पूर्वजों की डेथ की तिथि नहीं मालूम है, डेट की बात नहीं कर रहा हूं, तिथि की बात कर रहा हूं, दादे की, परदादे की, लेकिन आपके सारी रिश्तेदारी में सब बच्चों में पितृ दोष आ रहा है, आपकी अपनी कुंडली में आ रहा है। तो उस लास्ट श्राद्ध को घर में पंडित जी को बुलाकर, आपको 5-6 पंडित बुला के प्रॉपर पर वे से श्राद्ध करना चाहिए, और घर का सबसे बड़ा ही श्राद्ध करने के लिए अलाउड होता है, चाहे वो मेल हो चाहे वो फीमेल हो। और अगर आपके पापा वो उधर है इंडिया में और आप अमेरिका में हैं, तो आप पहले अपने पिताजी को बोलिए, अगर पिताजी बोलते मेरी सेहत नहीं है, मैं नहीं कर सकता हूं, उनसे परमिशन लेके पंडित जी को बता के कि मेरे पिताजी जिंदा हैं, वो कर नहीं पा रहे हैं, तो मैं उनके बिहाफ पे कर रहा हूं, मैं नहीं कर रहा हूं, ये वर्ड यूज करना है, क्योंकि उसका भी दोष लगता है कि अगर घर पे कोई बड़ा बैठा हो और आप करने लग जाए। अब जैसे मैं हर अमावस्या, हर पूर्णिमा पे घर पे पंडित जी को बुलाकर मैं राशन देता हूं अपने पितरों के लिए, चाहे मेरी कुंडली में पितर दोष है चाहे नहीं है, लेकिन मैं उसका संकल्प अपनी मम्मी से करवाता हूं, क्योंकि वो मेरे से बड़े इस घर में बैठे हैं। माई फादर इज गॉन बट माई मम्मी इज देयर, तो चाहे वो बेडरूम से हिल भी नहीं सकते, उठ भी नहीं सकते, बेड से उठा के उनको कुर्सी पे 1 सेकंड के लिए बिठाता हूं, क्योंकि
क्योंकि बेड पे देके बैठ के संकल्प नहीं दिया जाता, शैया पे बैठ के कभी संकल्प नहीं दिया जाता किसी भी चीज का। तो कुर्सी पे बिठा के उनको संकल्प देके उनको दान करवा देता हूं, ताकि पितरों को, निशांत तक, मेरे पापा तक, वो सारी चीजें पहुंचती रहे, चाहे उनकी गति हो भी चुकी हो। स्टिल उनको भी ऊपर देख के लगता होगा कि हमारी गति हो चुकी, फिर भी ये नवनीत करी जा रहा है, करी जा रहा है, कितना प्यार करता होगा। सोच रहे हो आप, रोज सुबह उठ के बर्ड्स को फीड करता हूं। बर्ड फीड करना, अमावस पूर्णिमा में दान देना, संक्रांति, जो सूर्य चंद्रमा के साथ जुड़ी हुई चीजें हैं, संक्रांति पे, संक्रांति दोष पढ़ाया ना पिछले लेक्चर में, संक्रांति पे मैं गरीबों को खाना खिलाता हूं, गुरुद्वारे में जाके बूट पॉलिश करता हूं, जोड़ा सेवा करता हूं, लोगों की चप्पलें साफ कर करके माथे से लगा के देता हूं उनको मैं, ताकि मेरे ये चीजें साफ हो सकें। जब आप मंदिरों में जाके चप्पल सेवा करते हैं, झाड़ू लगाते हैं, पोछा लगाते हैं, आपका शनि ठीक हो जाता है, क्योंकि शनि लेबर होता है ना, शनि का यही काम है, झाड़ू पोछा लगाना, जूते साफ करना। तो वो मैं खुद करता हूं जाके। मेरी वाइफ मेरे से पूछती, नवनीत क्या कर रहा है तू, इतनी बड़ी गाड़ी से उतर के जूते साफ कर रहा है? मैं बोला, अपनी किस्मत चमकाने जा रहा हूं, तुझे क्या पता। मैं जूते साफ करके अपने किस्मत चमकाता हूं, कभी कभी अपने व्हाइट कुर्ते से भी जूता साफ कर देता हूं, मैं ज्यादा चमकने वाला हूं। ये सब चीजें आप लोग करेंगे अपने जीवन में, मंदिर धोना, गुरुद्वारे धोना, मंदिर में सेवा करना, पोचे लगाना, जूते साफ करना, लोगों की मदद करना, इन सब चीजों से सूर्य चंद्रमा और शनि शांत हो जाते हैं। सूर्य फैट ईगो है, आपकी ईगो खत्म, चंद्रमा नरिशमेंट है, आप नरिश करना चाहते हैं, शनि लेबर है, आप लेबर बनना चाहते हैं, ग्राउंडेड रहना चाहते हैं, अपनी औकात में रहना चाहते हैं। दैट्स इट, दिस इज द मैसेज फ्रॉम पितृ दोष, दिस इज द मैसेज फ्रॉम सन मून एंड सैटर्न। मैं रिवाइज करूंगा सारी चीज, पितृ दोष क्या होता है, किन घरों में किसका इफेक्ट आता है, कितनी डिग्री में होता है पितृदोष, कैसे बनता है पितृदोष, माता पे इफेक्ट आएगा, पिता पे इफेक्ट आएगा, दोनों पे इफेक्ट आएगा, उसकी रेमेडीज, ये सारी चीज मैंने आपको आज क्रिस्टल क्लियर कर दी। इसमें कोई किंतु परंतु नहीं। एनी क्वेश्चंस? यस नरेंद्र जी, आप म्यूट पे हैं। प्रणाम गुरु जी। बहुत अच्छा लगा जी आपका ये लेक्चर, क्योंकि ना टुडे हम यहाँ पे मिस करते हैं, इंडिया की तरह तो नहीं है यहाँ पे मंदिर वगैरह, हम विकेट भी जाते हैं, तो जब हम जाते हैं अपना योगा करने के लिए, वहां पे जो लोगों के शूज होते हैं, मैं वहां पे इनको सही तरह रख देता हूँ और साफ कर देता हूँ, तो वो भी ठीक है सर, क्योंकि हंड्रेड वहां पे परसेंट मंदिर तो है नहीं है, क्योंकि बिल्कुल बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। वो गोले आते हैं कहते हैं कि किसने किया, मैं बताता नहीं कि मैंने किया, लेकिन मैं चुपचाप करके चला जाता हूँ। नहीं, बहुत अच्छी बात है, और बता भी दोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो अच्छा जी, आप किया करके, बहुत अच्छी बात है, बिल्कुल उसी का सेम और रिजल्ट। मेरा चंद्र केतु फर्स्ट लगन में है, पहले घर में है, तो वो उसके लिए मुझे कोई अलग से कुछ करनी यही चाहिए, तीन पूजा रेमेडीज वगैरह? हैं, ठीक ब्राह्मणों है को जी, अमावस्या पूर्णिमा में दान देना, संक्रांति पे लंगर लगाना, गरीबों को दान देना, बर्ड्स को फीड करना। ठीक है जी, ठीक है जी, थैंक यू जी। रजीत कह रहे हैं कि मेरे फादर कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, अगर वो एथियस्ट हैं आपके बड़े ताया जी, तो आप, आपके फादर कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। ठीक है, मैं यस, पैसे इंडिया, सॉरी सॉरी, आपकी आवाज नहीं आ रही, क्या कह रहे हैं? सब ठीक।
लंगर के लिए पैसे में इंडिया सिस्टम नहीं है दरअसल कुछ, बाकी हाँ दे सामान ले सकते हैं जाता हूँ इंडिया में, कोई बात इंडिया नहीं। में दे सकते हैं। थैंक धन्यवाद जी, धन्यवाद। यस रोहन। हरे कृष्ण गुरु जी। हरे कृष्ण। गुरु जी लेट्स से सन एंड मून ऑलरेडी एक साथ है एंड देन उसमें राहु देवी सिटिंग विद देम, हाँ तो अमावस्या सो योग प्लस पितृ दोष। यस, सो सर हियर ओवर हियर राहु इज गेटिंग अ चांस टू अफेक्ट बोथ ऑफ देम टुगेदर, यानी एक ही, सो दैट वुड बी लाइक वेरी डिजास्ट्रस ना, यानी क्योंकि डिजास्टर्स क्या है, उसके दो रिजल्ट आएंगे अलग अलग से। एक अमावस्या का रिजल्ट आएगा कि माइंड इतना वो एंग्जाइटी वाला है, स्ट्रेस है, तो आपके डिले के साथ साथ एंग्जाइटी और स्ट्रेस भी ऐड हो जाएगा उसमें, बस ये चीज यस। होगी उसमें। एंड सर गुरुजी वो जो डिग्रीज के बारे में आपने बताया था ना, एक बार फिर से जस्ट शॉर्टली बता सकते हो कौन सा डिग्री? 0 to 13 degree इज वेरी स्ट्रॉन्ग या थर्टीन एंड टू 20 डिग्रीज एवरेज एंड 20 to 30 डिग्रीज आंशिक लेस। थैंक यू गुरुजी। ओके यस निता। हरे कृष्णा गुरुजी। हरे कृष्णा। गुरु जी एक क्वेश्चन ये है कि आपने ये जो अमावस्या दोष या पितृदोष जो आपने बताया, अब आई हैव ऑब्जर्व इन माई फैमिली, अपने ससुराल साइड भी और अपने लाइक मम्मी के साइड भी, मेरे फादर और उनके ब्रदर दो है और मेरे ससुर और उनका छोटा भाई। तो मेरे फादर का जो छोटा भाई है वो बहुत ज्यादा सफर कर रहा है। इन द सेम वे मेरे ससुर के जो छोटे भाई हैं उनके फैमिली में भी सेम प्रॉब्लम्स, सेम सफर कर रहे हैं। देखो बट द ऐसा, थिंग इज मेरे घर पे, मैं आपको इस क्वेश्चन समझ गया, आपको बीच में रोक दिया मैंने। हाँ आप ना सॉरी सर, आजकल हमारे कलयुग में न्यूक्लियर फैमिलीज हो गई। अब हाँ ज्वाइंट फैमिली जब होती है तो उसमें सबसे बड़ा देखा जाता है, जैसे आपके पिता है लेकिन छोटा भाई ज्यादा सफर कर रहा है, तो छोटे भाई को बोलो कि वो हाँ अपने पितर दोष के सारे उपाय करे। आपके तो करें करें, वो भी करें, क्योंकि आप लोग आप एक साथ नहीं रहते। ओके okay. न्यूक्लियर फैमिलीज बन गई, तो एक न्यूक्लियर फैमिली में जो सबसे बड़ा है वो सारे उपाय करे। लेकिन ऐसा क्यों, वो क्यों सफर करे, हम क्यों नहीं करे, व्हाट इज द रीजन बिहाइंड आपके दिस? कोई ना उसका कोई भी तो कोई कर्म अच्छे होगा। होंगे ना, कोई ना कोई कर्म, कोई ना कोई रिचुअल आपने किया होगा, उसने नहीं किया होगा, उसने नहीं निभाया होगा उस समय कुछ ना कुछ। लोग क्या करते हैं, अच्छा कभी कभी क्या करते हैं, किसी की संस्कार करके आते हैं घर पे, आके बिना नहाए ही थोड़ा सा कुछ खा लेते, बाद में नहाते हैं। कई लोग नहा धो के शराब पीने में बैठ जाते हैं। हमारे पास एक फैमिली आई, उनके घर पे किसी की डेथ हुई, वो संस्कार करके आए और वो नहा धो के बाद में मैंने देखा वो बाहर चले गए, वो कार में बैठ के ड्रिंक कर रहे हैं। ठीक है, हमें स्ट्रेस हो गया जी, हमारी टेंशन हो गई है। तो ये कई चीजें ऐसी हैं जो आपको समझ में नहीं आती कि किसने क्या कैसा कर्म किया। शमशान ओके घाट में बैठ के लोग चुगली कर देते हैं, बिजनेस डिस्कस करना शुरू कर देते हैं, आत्मा तो सब देख रही होती है ना। ओके थैंक यू गुरु जी। कृष्ण ठीक है, एक सेकेंड। माई हस्बैंड इज यंगेस्ट इन द फैमिली, फॉर दान टू पंडित ऑल्सो वी नीड टू टेक एल्डर ब्रदर फादर, उनका संकल्प उनके बिहाफ पे कह सकते हैं। लेकिन अगर आपकी सेपरेट फैमिली है ना स्वाति, आप एक साथ ज्वाइंट फैमिली में नहीं रह रहे, तो आप कर सकते हैं, आपके हस्बैंड कर सकते हैं। सर व्हाट इज पितृदोष चार्ट इज इन 4 to 9 इन द नवांशा, इट इज इन 3rd to 4। तो इसका मतलब है पिछले जन्म, नवांशा जो चार्ट होता है ना, आपके पिछले जन्म का चार्ट है, जो आपने पिछले जन्म में कर्म किए। तो पिछले जन्म में वो जो है आपकी मदर को इफेक्ट कर रहा था, जिसका इफेक्ट इस जन्म में भी आपको आ सकता है मदर के ऊपर, और इस जन्म में पिता के साथ है, वो भी पिता से भी कोई गलती हुई हुई है, तो आपको दोनों की सफरिंग मिलेगी। ये डबल इफेक्ट हो जाता है जब नवमांश में भी हो और वहां पर भी हो। उपाय अच्छे हैं, एक बार बताइए गुरु जी अच्छे से। अरे बता तो दिया, अमावस्या पूर्णिमा में ब्राह्मणों को दान देना, संक्रांति पे गरीबों को दान देना, बर्ड्स को फीड करना, और श्राद्धों को प्रॉपर वे से करना। अगर तिथि पता है पूर्वजों की तो उन तिथियों के श्राद्ध करना, नहीं तो सर्व पितृ श्राद्ध करना जो लास्ट श्राद्ध होता है। ये उपाय है, राइट? बर्ड फीडिंग एवरी डे। ओके, धो और D9 में हो, इज इट बिल्कुल पॉसिबल है। D9 वाला भी पितर दोष माना जाता है, राइट? तो D9 का ज्यादा सिवियर होता है एज कंपेयर टू D1। यस श्री। हरे कृष्ण गुरु जी। हरे कृष्ण। माय क्वेश्चन इज दैट व्हाट इफ डू वी कंसीडर द एस्पेक्ट ऑफ सैटर्न ऑन मून और ओनली द कंजंक्शंस? कंजंक्शंस। ओके ओके या दैट्स इट, थैंक यू। सीमा, यू हैव क्वेश्चन?
नमस्ते गुरु जी। नमस्ते जी सीमा। दो क्वेश्चन है, हाँ जी, हाँ जी, बताइए। एक है ये ब्लैक रुद्राक्ष किस लिए यूज किया जाता है गुरु जी? देखिए, रुद्राक्ष के अलग अलग कलर्स हैं और हर एक रुद्राक्ष को, आई मीन आप ना क्वेश्चन इससे रिलेटेड पूछा करिए जो है, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ कि जैसे कामड़ रुद्राक्ष होते हैं, वैसे कई कैटेगरीज के लिए, कई वर्णों के लिए अलग अलग रुद्राक्ष दिए गए हैं, राइट। तो मेरी एक वर्कशॉप है मेरी वेबसाइट पे, रुद्राक्ष विद्या, उसमें डिफरेंट कलर के रुद्राक्ष किस कैटेगरी में जाते हैं, जैसे येलो सफेद रुद्राक्ष आता है, ब्राउन रुद्राक्ष आता है, ब्लैक रुद्राक्ष आता है, वो टेक्निकली वर्णों के हिसाब से डिवाइडेड है कि कोई ब्राह्मण डाल सकता है उसको, कोई क्षत्रिय डाल सकता है उसको, इस तरह से आप उसको जाके देखिए, उसमें कई वर्ण मैंने जो है उसमें दिए गए हैं, तो यू कैन टेक दैट वर्कशॉप और आप उसको सारी डिटेल आपको उसमें मिल जाएगी। अच्छा, और सेकंड क्वेश्चन ये था गुरु जी, नवाब से हम लोग क्या क्या देख सकते हैं? नवाब से आप पूरी जिंदगी देख सकते हैं, नवाब से आप अपने जीवन की पास्ट लाइफ देख सकते हैं, कर्म देख सकते हैं, विवाह देख सकते हैं, प्रोफेशन देख सकते हैं, बीमारियां देख सकते हैं, नाना प्रकार की बीमारी है, ये सारी चीजें नवांश में देखिए। और आप बिलीव करेंगे, ज्योतिष भूषण के कोर्स में मैंने कम से कम 9 से 10 लेक्चर नवांश के ऊपर लिए हैं, मैरिज देखने के लिए, मैरिज की टाइमिंग देखने के लिए, आपका स्पाउस कैसे होगा, आपको कौन कौन सी बीमारियां हो सकती हैं उसको देख, आपका प्रोफेशन कैसा होगा उसको देखने के लिए, ये सारी चीजें नवमान से देखी जा सकती है। थैंक ठीक है, मैं आप सबसे एक हम्बल रिक्वेस्ट करूंगा कि जब मैं एक लेक्चर दूं तो आप लेक्चर के रेलेवेंट क्वेश्चंस पूछें, ठीक है? ओके, यस आरती। यू। हरे कृष्णा गुरु जी। हरे कृष्ण। गुरु जी, माय क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन इज, अगर हमें पता है कि हमारे फैमिली में एक से ज्यादा पितरों की मृत्यु किसी वजह से बुरी तरह से हुई है, और तो हमें सबके रिचुअल अलग अलग करने चाहिए या एक ही पितृदोष का रिचुअल मिलता है? एक सर्वपितृ श्राद्ध और जो मंथली रेगुलर रेमेडीज है उनको करो, जो मैंने अभी ओके बताएंगे, और सर्वपितृ श्राद्ध करो। ओके। और सर, माय सेकंड क्वेश्चन इज, हमारे शास्त्र में कहा गया है कि लेडीज कैन नॉट डू श्राद्ध, सो गलत है, ऐसे गलत है, बिल्कुल गलत है। मुझे वो शास्त्र की पिक्चर भेजना जहां पे लिखा है लेडीज कैन नॉट डू श्राद्ध। अगर मान लो किसी की दो बेटियां ही हो, बेटा करेक्ट। हुआ ही नहीं, तीन बेटियां हो गई, तो मतलब ऐसा लोगों की जिंदगी में श्राद्ध, मतलब उसको पितर दोष का कभी निवारण ही नहीं हो सकता। आपको आपको एक छोटी सी एग्जाम्पल दूं, जब श्री राम बिजी थे तो उन्होंने सीता मैया को गया भेजा था अपने ससुर का श्राद्ध करने के लिए। आप पढ़ो, आपको ये नहीं समझ में आता लोगों को जो ये कहते हैं, सीता मैया गई थी ना श्राद्ध करने के लिए, गया में 100% अवेलेबल है ये लिखा हुआ, एवरी फीमेल हैज इक्वल राइट टू डू श्राद्ध, फॉरगेट। सर जब औरतें श्राद्ध करती है शादी के बाद, तो जो वो श्राद्ध है वो उनके मैके के एंसेस्टर्स को लगते हैं या ससुराल वाले के एंसेस्टर्स को? आप डिपेंड कर रहे हैं आप क्या कर रहे हैं, आप अगर सपोज करिए अपने ससुर के लिए कर रही हैं तो वो भी लगेगा, और अगर आपका कोई भाई नहीं है, अपने पिता के लिए कर रही हैं तो वो भी लगेगा, डिपेंड करता है आप किसके लिए कर रही हैं, आपकी इंटेंशन, आपके वर्ड्स कि ये इनके लिए है पंडित जी और ये इनके लिए है पंडित जी, ठीक है आपका गोत्र चेंज हुआ, धर्म चेंज हुआ, लेकिन आपका माँ बाप से रिश्ता थोड़ा ना टूट गया। अगर आपका कोई भाई नहीं है, आप अपने पिता के लिए श्राद्ध करना चाहती हैं और आप शादीशुदा हैं तो आप कर सकती हैं, पहले उसकी ड्यूटी आपकी मदर की है अगर पिताजी जा चुके हैं, अगर मदर भी नहीं है पिता भी नहीं है दोनों के लिए करना चाहती, यू हैव कंप्लीट राइट टू डू इट, इनफैक्ट योर हस्बैंड विल सिट विद यू, क्योंकि अगर आप अपने हस्बैंड के साथ बैठती है उनके पिता के श्राद्ध करने के लिए, तो क्या आपके हस्बैंड अपने ससुर का श्राद्ध करने के लिए आपके साथ नहीं बैठ सकते? क्रिस्टल 100%, क्लियर, नो डाउट्स। परफेक्ट सर। अपूर्वा लिख रही है, 2 years back माई फादर एंड ब्रदर वेंट इन गया फॉर पिंडदान, माई फादर्स एल्डर ब्रदर इज अलाइव बट इट वॉज नॉट पॉसिबल फॉर हिम टू डू दिस हेल्थ वाइज, सो वॉज माई फादर सपोज टू से that he is doing it on his behalf and he should have definitely said there कि मेरा बड़ा भाई है, उनकी सेहत ठीक नहीं है, वो नहीं आ पाए, वो और उनके बिहाफ पे मैं भी कर रहा हूं, तो कृपया स्वीकार करें। तो ये जरूरी है प्रोटोकॉल्स को फॉलो करना।
If dad and granddad both are alive and living in the family, so the eldest one will do, the granddad will do all the Shraddh for everyone. If he can't do it, on behalf of that, your dad can do it. If both can't do it, then you can do it on behalf of both of them. But ideally, the Sankalp should be of the eldest person. Guruji, my husband, Sun, Venus, Jupiter, Ketu placement in the 10th house. So it means the Pitar Dosh will be effect on fathers. Sun, Venus, Jupiter, okay, Ketu aa gaya. हाँ, तो फादर की फैमिली के ऊपर ज्यादा इफेक्ट आएगा, राइट? सो फादर के ऊपर बहुत इफेक्ट आएगा उस चीज का. ओके, यस सुमिति. गुरु जी नमस्कार। नमस्कार, जय श्री कृष्ण। हरे कृष्ण. दो क्वेश्चन हैं गुरु जी। एक तो मेरी सिस्टर छोटी, उसके हस्बैंड की कोविड में डेथ हो गई थी, तो उनका अच्छा सा संस्कार संस्कार तो किया, लेकिन फिर वो जो रिचुअल्स करने होते हैं वो ढंग से नहीं हो पाए, क्योंकि अटेंड भी कई लोग नहीं किया, बहुत लोगों ने फ्यूनरल अटेंड ही नहीं किया, बेचारे अकेली। तो क्या कौन कर सकता है, क्योंकि मेरी सिस्टर तो अब उसका उनके रिचुअल्स कौन कर सकता है, उनके श्राद्ध कौन रिचुअल्स के कर लिए सकता आपको, जैसे मैंने कहा, आप एक अच्छे ज्ञानी पंडित, करम कांडी पंडित को हरिद्वार में, गया में जाके मिल सकते हैं, उनको बोल सकते हैं ऐसे डेथ हुई है, तो उसके अकॉर्डिंगली वो रिचुअल्स करवा देंगे आप. है। हम मैं भी करवा सकता हूँ हाँ, उन, बिल्कुल उनके नाम करवा से। सकते हैं, बिल्कुल. अच्छा कर्म हो जाएगा आपका, गऊ दान करवा देते हैं, सब हो जाता है, तो हो जाता है. और दूसरी पितृ, बात ये गुरु जी, बोलिए. जी, अगर नक्षत्र में बैठे हों, जैसे शनि बैठे हैं केतु के नक्षत्र में, उसमें भी कोई वो पितृदोष होता है परिवर्तन क्या? हो गया ना, वो कोई श्राद्ध नहीं, वो कोई नहीं है, पितर दोष अच्छा, नहीं. पितृ तर्पण और श्राद्ध गिव द सेम रिजल्ट. पितृ तर्पण एक छोटा सा वर्टिकल है श्राद्ध को करने का, एक छोटी सी प्रक्रिया है, आप उसको पूरे श्राद्ध के साथ कंपेयर नहीं कर सकते. ओके, यस रोहन. गुरु जी मैं क्वेश्चन इज रिलेटेड टू द लास्ट लेक्चर कि जिसमें आपने ना अमावस योग के बारे में सीखा था। सर, जैसे कि हम सैटर्न को अगर देखते हैं, तो सैटर्न व्हेन शनिदेव का जन्म हुआ, सो यानी फिर आगे जाकर वो अपने स्टेप मॉम के साथ रहे थे, उनकी जो रियल मॉम थी वो चले गए थे, राइट? एंड अगर हम इसे रिलेट करें तो शनिदेव का जन्मोत्सव या शनिदेव के रिलेटेड सारी चीजें भी अमावस के दिन ही होती है। तो सर मुझे गुरु जी ये जानना था कि शनिदेव के रिलेटेड चीजें अमावस के दिन ही क्यों की जाती है, एंड सेकेंड हनुमान जी की रिलेटेड, जैसे हनुमान जी का जन्म पूर्णिमा के दिन हुआ था, तो हनुमान जी की रिलेटेड सारी चीजें पूर्णिमा के दिन ही क्यों की जाती है, यानी नेगेटिव एंड ज्यादा पॉजिटिव प्राविधान एनर्जी का चाहिए? फर्क है सिर्फ. हनुमान जी पॉजिटिव एनर्जी है, शनिदेव नेगेटिव एनर्जी है. जब माँ की प्रेजेंस नहीं होगी लाइफ के अंदर, तो नेगेटिविटी होती है लाइफ में. तो जितनी भी नेगेटिव तंत्र सिद्धियां ये सब होती हैं, वो अमावस्या में होंगी, डार्कनेस. और जितनी भी पॉजिटिव चीजें हैं, इसलिए जब मैं कहता हूँ कि शिव महापुराण पढ़ना शुरू करना है तो अमावस्या पे, भागवत गीता पढ़नी शुरू करनी है तो पूर्णिमा पे. तो जितनी पॉजिटिविटी होगी वो पूर्णिमा है, तो पॉजिटिव चीजें पूर्णिमा के साथ जुड़ी होगी. शनि नेगेटिव है, शनि का काम है स्ट्रेस देना, एंग्जाइटी देना, खुद भी स्ट्रेस और एंग्जाइटी में रहते हैं शनिदेव. यस गुरु जी। ठीक है. चांदनी, व्हाट इज वेरिंग डिग्री ऑफ पितृ दोष अक्रॉस सिबलिंग्स चार्ट वुड मीन इन द फैमिली. If one sibling has Pitru Dosha, the other has average, the third has strong, does it indicate that one girl gets married, the Pitru is still connected and all? बिल्कुल. I mean, these are very logical things. हम सब तीन लोग हैं, आप तीन बहन भाई हैं, तीनों पितर ही हो आप, क्योंकि आप पिछले से पिछले जन्म में तो दादा परदादा रहे होंगे अपने ही. यू आर योर ओन एंसेस्टर. आज मैं यहाँ बैठा हूं तो मैं, हो सकता है अपने पापा का मैं दादा हूं पिछले जन्म में, तो मैंने गलत रिचुअल किए. हो सकता है आपकी सिस्टर जो है वो दादी हो, उसने गलत रिचुअल किए, क्योंकि एक आत्मा एक ही सर्कल में होती है. और किस तरह के गलत रिचुअल हुए, किस पोटेंसी से हुए, उस हिसाब से पितर दोष आ रहा है, उस हिसाब से सफरिंग है इंसान की. एक भाई को 20,000 मिल रहा है, एक को 12 मिल रहा है कमाते हुए घर में, लेकिन सफर तो पूरी फैमिली कर रही है. एक की शादी हो गई 12,000 कमाने वाले की, 20,000 कमाने वाले की शादी नहीं हुई. तो ये तो क्वाइट लॉजिकल चीजें हैं. D9 में ना हो, D9 में वाला जो पितर दोष है और सिवियर होता है, उसके तो उपाय बहुत लंबा समय ले लेते हैं ठीक करने के लिए, क्योंकि वो विष्णु जी का बनाया चार्ट है, वो पिछले जन्मों का आपका प्रारब्ध है, उससे निकलना आसान नहीं है. थैंक यू। ओके, ऑलराइट, थैंक यू वेरी मच फॉर टू